अगर एक घंटा मैं फोन को हाथ ना लगाऊं ना तो मेरे फोन में से आवाज आने लगती है, मालकिन ओ मालकिन जिंदा हो या चल बसी। जिसके अंदर सामने बोलने का दम नहीं होता वो स्टेटस लगा कर ताने मारते हैं। रील्स बनाते टाइम और देखते टाइम मैं एकदम सही रहती हूँ, बाकी के टाइम कई बीमारियों की चपेट में आ जाती हूँ। कौन लड़की होती है जिसके जीजाजी ने एकदम उसके ऊपर प्रफुल्लित होकर रुपया की बारिश करते हैं। जैसे वो बोलेगी जीजाजी हमको ये कपड़ा लेना है, अरे आप ऑर्डर कर दीजिए हम रुपया दे देंगे। जीजाजी हमको ईयरफोन लेना है, ले लीजिए। जीजाजी हमको आईफोन लेना, अरे ले लीजिए, सब आप ही का तो है। और जीजाजी जो भी चीज मांगती है जीजाजी दे देते हैं। एगो हमारे के जीजाजी है जिनसे अगर 100 रुपया मांग देते हैं तो कहेंगे हे जा अब ये तो रुपया था, रुपया खत्म हो गया, आइएगा रुपया आएगा तो भेज देंगे। अगर कोई कपड़ों पसंद पड़ गया, कोई सीक्रेट बात अगर जीजाजी बोलते जीजाजी हमको नी लड़का पसंद है तनिक देखिए बस ले जा, हम हमारे बाबू कहे हमको कुटवा देते हैं ना जीजाजी काहे हमको को कपड़ा देंगे जल्दी। अगर हम कहिए देंगे जीजाजी हमको ये कपड़ा पसंद पड़ रहा है खरीद दीजिए, कहीं अभी रुपया नहीं है, रुपया आएगा तो दे देंगे। अगर रुपया आता है सब रूपा अपन कनियन के दे देंगे सबसे पहले, नहीं तो अपन माई के दे देंगे। कथी साली को कोई रुपया देंगे चिढ़ाने के लिए हम साली है। पता नहीं कौन लड़की होती है जिसको इतना सुंदर बढ़िया बढ़िया जीजाजी मिलते हैं। हमारी एक नंबर का कंजूस पिलुआ बाजरला जीजाजी मिल गए हमारे। हम झारखंडी बहू, मेरा पति का 4 बड़ा भाई है और हम सबसे छोटा है। मेरा पति गधा कहीं का छोटा बन गया और हमको ना दिक्कत होता है। उधर जा घूंघट करो भैंसुर ला घूंघट करो भैंसुर। अरे कितना भैंसुर है, बगल में भी भैंसुर, आगे भी भैंसुर, पीछे भी भैंसुर। अरे हम कहाँ जाए, घूंघट करके रख भैंसुर लागो तो घर के छोटा बहू भाग सारा घर एक 3 के दो। छोटा बहू नहीं बनना है, बनो तो एकदम बड़ के बहू बन। कुंवारा में कभी दुपट्टा नहीं लिए सर में और शादी के बाद घूंघट कर भैंसुर लगो, घूंघट कर भैंसुर लगो। अरे कितना घूंघट कर मैं घर 3 के दो की कहबो दमे दुख।